बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम मुदस्सिर अदील। आपको अपने चैनल हिकमत के मोती में खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद है सारे दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, बीमारियों से, मुसीबतों, परेशानियों से महफूज रखे। आज एक नई वीडियो के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक इंतहाई मुजर्रब देसी टोटका शेयर करूंगा हिचकी के हवाले से। हिचकी एक बड़ा परेशान करने वाला मर्ज़ होता है। जो टोटका मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इंशाल्लाह इसका एक बार का इस्तेमाल इसके लिए इंशाल्लाह शिफा का सबब बनेगा। हिचकी का मर्ज़ एक तशन्नुजी मर्ज़ होता है जो मैदे, आंतों या फिर मैदे की खराश की वजह से होता है। जिस तरह फेफड़े मर्ज़ को रफ़ा करने के लिए हरकत करते हैं और उस हरकत का नाम खांसी होता है, इसी तरह मैदे की हरकत का नाम हिचकी है। बात करें कि ये क्यों लाहक होता है, इस मर्ज़ की क्या वजूहात होती हैं, किस वजह से ये आर्ज़ा लाहक होता है, तो बहुत ज़्यादा गर्म तेज़ ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करना या मैदे पर सुफरा का बहुत ज़्यादा गिरना, इसकी वजह से हिचकी का मर्ज़ लाहक हो जाता है। बदहज़मी की वजह से, जिगर के फ़ेल की सुस्ती की वजह से ये मर्ज़ लाहक हो जाता है। ऐसी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल करना जो देर से हज़म हों या चिकनाई वाली ग़िज़ाओं का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना, उसके सबब भी हिचकी का आर्ज़ा लाहक हो जाता है। मैदे में रिया की ज़्यादती की वजह से या फिर मैदे में अगर वर्म आ जाए तो उसकी वजह से भी ये आर्ज़ा लाहक हो जाता है। हिचकी आम तौर पर एक ज़ाहिरी मर्ज़ होता है जो कभी कभी हिचकी इस कदर शदीद हो जाती है कि 1 मिनट में 50 से 60 बार तक की नौबत पहुंच जाती है, जो इंतहाई तकलीफ़ का बायस बनती है। जो नुस्खा मैं आपके साथ शेयर करूंगा, इंशाल्लाह इसका एक बार का इस्तेमाल अल्लाह के फ़ज़ल से शिफा का सबब बनेगा। मैं आपको बताता हूँ कि अज्जा क्या हैं और इन्हें बनाना किस तरह है और इस्तेमाल इन्हें किस तरह करना है। उससे पहले जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचती रहें। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक भी ज़रूर किया करें और अपनी राय का इजहार करने के लिए कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी ज़रूर किया करें कि वीडियो आपको कैसी लगी। चलते हैं अब नुस्खे की तरफ। मैं आपको बताता हूँ कि इसे किस तरह बनाना है और किस तरह इस्तेमाल करना है। नारियल की छाल। नारियल की छाल आप ले लेंगे। नारियल की छाल आपने इस तरह करना है कि इसे अच्छी तरह जला के राख बना लेना है। राख बना के आप इसे बारीक कर लें। बारीक करके एक माशा मरीज़ को ताज़ा पानी के साथ दें। इंशाल्लाह मरीज़ को खुराक देने की देर होगी, अल्लाह के फ़ज़ल से ये शिफा का सबब बनेगी। इसी के साथ मुझे इजाज़त दें। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक नए नुस्खे के साथ फिर आपकी खिदमत में हाज़िर होऊंगा। अल्लाह पाक सबका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।